दोस्तों, सर्दी का मौसम आते ही खांसी और जुकाम जैसे मेहमान अपने आप चले आते हैं। नाक बहना, गले में खराश, बार बार छींक आना, ये सब तो आम बात हो गई है। लेकिन क्या आप जानते हैं, बार बार सर्दी और खांसी होना सिर्फ मौसम की गलती नहीं है, ये आपके शरीर की अंदरूनी कमजोरी का भी संकेत है। अगर आप बार बार खांसते हैं या सुबह उठते ही गले में खराश होती है तो ये वीडियो आपके लिए है। पहले समझते हैं सर्दी और खांसी क्या है। देखिए, सर्दी, जुकाम और खांसी दोनों ही शरीर की नेचुरल रिएक्शन है। जब हमारे गले या नाक में धूल, ठंडी हवा या वायरस जाते हैं तो शरीर उन्हें बाहर निकालने के लिए खांसी करता है और नाक बहना शुरू होता है। सर्दी का मतलब है नाक और गले में सूजन या इन्फेक्शन। खांसी का मतलब है गले या फेफड़ों में कफ या जलन होना। मतलब सर्दी और खांसी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि शरीर का सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है। सर्दी और खांसी क्यों होते हैं, अब वो समझते हैं। आयुर्वेद के अनुसार सर्दी और खांसी का मुख्य कारण है शरीर में वात और कफ दोष का बढ़ना। आम कारण ठंडी चीज़ें खाना, जैसे आइसक्रीम, ठंडा दूध, रात को देर तक जागना, धूल या धुएं में रहना, कमज़ोर इम्यूनिटी, बार बार ठंडे पानी से नहाना, अचानक ठंड गर्मी का बदलाव होना। अगर इम्यूनिटी मजबूत है तो ठंड की हवा भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, लेकिन इम्यूनिटी यदि कमज़ोर है तो छोटा मोटा इन्फेक्शन या छोटा मोटा ठंडा या कोई भी चीज़ आपको नुकसान पहुंचा सकता है। आप जानते हैं आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय जो बिना दवाई के सर्दी और खांसी को जड़ से खत्म करते हैं। पहला है तुलसी, अदरक, काली मिर्च की चाय। तुलसी शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाती है, अदरक गले की सूजन घटाता है और काली मिर्च बलगम साफ करती है। इसको बनाने के लिए 1 कप पानी में 4 तुलसी के पत्ते, थोड़ा अदरक और 2 काली मिर्च डाल करके उबालें। थोड़ा शहद डाल करके पिएं। शहद तब डालें जब हल्का ठंडा हो जाए। बस 1 कप ये देसी चाय, आपका सर्दी हमेशा के लिए गायब। हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालें। हल्दी एंटीबायोटिक की तरह काम करती है और गले की खराश मिटाती है। थोड़ा देसी घी डाल दें, फेफड़े साफ होंगे। भाप लेना। गर्म पानी में 2 बूंद नीलगिरी या कपूर का तेल डालें। सिर पर तौलिया रख करके 5 मिनट भाप लें। नाक और गले की जकड़न दूर होगी। आपको ना इंजेक्शन चाहिए ना दवा, बस भाप लें, उससे आराम मिलेगा। नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे। 1 गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक डालें और दिन में 2 बार गरारे करें। गले की सफाई और खराश दोनों में असरदार है। लहसुन और शहद का मिश्रण। 2 लहसुन की कलियां कूट करके शहद में मिलाएं। सुबह खाली पेट 1 चम्मच लें। लहसुन शरीर से वायरस खत्म करता है। गिलोय का रस। रोज सुबह 10 ml गिलोय का रस खाली पेट लें। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। अब समझिए खान पान में किस चीज़ का ध्यान देना चाहिए। पहले समझें क्या खाएं। गुनगुना पानी पिएं, सूप, खिचड़ी, दलिया खाएं, हल्दी, अदरक, तुलसी वाला चाय या ये चीज़ें खाएं। अब समझिए क्या ना खाएं। ठंडी चीज़ें, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स से दूरी बनाएं, ठंडा पानी से दूरी बनाएं, तली भुनी चीज़ें ना खाएं, दही रात में ना खाएं। जो खाओगे वही असर करेगा। ठंड में गर्म चीज़ें अपनाओ और स्वस्थ रहो। अब अंत में एक बोनस टिप्स। सुबह खाली पेट 1 गिलास गुनगुना पानी, उसमें थोड़ा नींबू और शहद मिला करके पिएं। शरीर अंदर से डिटॉक्स होगा और सर्दी जुकाम की समस्या दूर रहेगी। बस 7 दिन ये आदत अपनाएं और सर्दी जुकाम हमेशा के लिए भूल जाएं। तो दोस्तों, अब जब भी सर्दी जुकाम या खांसी हो तो दवाइयों की जगह पहले ये नुस्खे अपनाइए, क्योंकि हमारे रसोई घर में ही छुपा है हर बीमारी का इलाज। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, गाँव से ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए हेल्थ टिप्स के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें।